वेलकम टू आवर चैनल होम फूड एंड फन। आज हमारे किचन में बन रही हैं इंस्टेंट माइक्रोवेव ब्राउनी, जो कि मेरे हस्बैंड बना रहे हैं। चलें फिर आपको बताते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पानी डालेंगे, के बाद हम इसमें शुगर डालेंगे। मेल्ट होने तक इसको अच्छी तरह से हिलाएंगे। मेल्ट होने तक आप इसको हिलाते रहें। ये हमारी चॉकलेट रेडी हो गई है। चॉकलेट में हम अपना बटर ऐड करेंगे और इसको ठंडा होने के लिए साइड पे रख देंगे अच्छी तरह मिक्स करने के बाद। इवनली मिक्स होने के बाद इसकी शक्ल कुछ इस तरह से हो जाएगी। इसके अंदर अभी हमने चॉकलेट भी कट करके डाल दी है। आइडियली इसमें चॉकलेट चिप डाले जाते हैं, लेकिन क्योंकि वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं थे, इसीलिए हमने इसमें डेयरी मिल्क काट के उसके पीसेस ऐड कर दी। तो जेंटली टैप करें ताकि इसके अंदर से एयर बबल्स निकल जाएं, और अभी हम इसको माइक्रोवेव में रख देंगे। ओवन 900 वॉट्स का है, इसीलिए इसमें फ़िलहाल 6 मिनट्स के लिए इनिशियली चलाएंगे। आप अपने वॉट्स कम या ज़्यादा होने की सूरत में एडजस्ट कर सकते हैं टाइम। Subscribe our channel and hit the bell icon.